हेलो गाइस, अभी हम लोग जा रहे हैं बाइक का सर्विसिंग कराने। देख सकते हैं। बहुत ही खराब है और हम लोग को यहाँ से जल्दी जाना पड़ेगा क्योंकि बहुत ही कचरा गंद कर रहा है। देख सकते हैं। और यहाँ पे कभी पानी का समस्या खत्म होता ही नहीं है क्योंकि रोड का स्थिति बहुत ही खराब है, जर्जर है। पानी लग जाता है जो कि ये प्रतिष्ठा विवाह भवन है। देख सकते हैं, किसी को शादी अगर बुकिंग कराना हो तो यहाँ आप आ सकते हैं। हम लोग आ चुके हैं अभी सोना चौक पे और जा रहे हैं। पेट्रोल पंप यहाँ आ चुका है, आप देख सकते हैं। और टीवीएस शोरूम जा रहे हैं। गाइस थोड़ी देर में हम लोग पहुंच जाएंगे आ चुका है टीवीएस शोरूम सामने में, जो कि दोगड़ा में पड़ता है। ये रहा टीवीएस शोरूम, बाइक का सर्विसिंग कराना है। गाइस तो फाइनली हम लोग अभी नाश्ता करने के लिए जा रहे हैं दोगड़ा में, और जो भी सर्विस में अभी टाइम लगेगा। फाइनली हम लोग खाना खाने के लिए आ गए हैं। वाला आ चुका है। भुक्खड़ जो है ना, हाथ पहले से चला रहा है, मारने में फिराक में रहा, एकदम खाने के लिए पहले रेडी है। भूख के साथ बोलना पड़ेगा कि अभी मटन जो है कि खाने के लिए गया है, क्योंकि अभी पूरी तरह से रेडी नहीं हुआ है। इधर जो है कि पहले से खाना चालू कर दिया है। फाइनली मटन आ गया है, यहाँ पे लग गया। देख सकते हैं रंगत इसका, टेक्सचर कितना मस्त है। आप टेस्ट करते हैं, उसके बाद बताते हैं कि मटन का क्वालिटी कैसा है। और ये देख सकते हैं, टेस्ट करने वाले हैं। दबाने में भी लगा हुआ है, इसका नल्ली वाला पीस लिया है, मार रहा धड़ाधड़। पे हो चुका है और ये देख सकते हैं। देखिए हम लोग अब जा रहे हैं टीवीएस शोरूम बाइक सर्विसिंग कराने। जिस दिन को खाना है तो यहाँ आ सकते हैं। यहाँ देख सकते हैं पप्पू मेडिकल के बगल में है, और यहाँ मेन रोड है, और ये गोविल होटल है। इधर का आप लोकेशन देख सकते हैं। हॉल में अभी बैठे हुए हैं, कुछ देर में बाइक का सर्विसिंग हो जाएगा, उसके बाद हम कर लेंगे। हम लोग निकल चुके हैं सर्विस करा के, देख सकते हैं। और ये निकल रहे हैं। ये कहीं 2 घंटा लगेगा।